Subscribe to our YouTube channel and press the bell icon to never miss a video from Radio Nasha. यहाँ पे लोग 7 फेरे नहीं ले पाते, यहाँ पे ये हमें 14 फेरे लेने पर मजबूर करने वाले हैं. विक्रांत, कृति एंड देवांशु, थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग मी. आई लव द ट्रेलर ऑफ 14 फेरे. कांग्रेचुलेशंस फर्स्ट ऑफ ऑल. थैंक यू सो मच. Yeah, I don't know who to start with. So let me, because I love all of you. So let me start with, okay. Because Vikrant, yahan par aap pehle baithe hain mere samne, to main aap se shuruaat karungi. Yaar, you've had a pretty good run. You've just had a really fun release that dropped on OTT just a couple of weeks ago. Aur yahan par ye dekho, ek aur film lekar aa gaye. Matlab, kya ho kya raha hai? Zyada filmein kar rahe ho ki ye sab ek saath aa rahi hai? Ye sab ek saath aa rahi hai. Ye sab timing aisi ho gayi ki all of these... Like even last year when, you know, Guinea came and then Cargo came and, you know, Dolly Kitty came on Netflix all together within a span of 45 days. So wo lucky hai actually. Matlab aisa koi conscious effort to hai nahi. And I don't think, like at least I can speak for myself, I don't interfere in ki film kab release honi chahiye ya kaise honi chahiye. Wo to it is eventually a producer's baby jo actual, you know, karta dharta hote hain film ke. To ye wahi decide karte hain. To jab wo bolte hain release karne to kar dete hain. Fantastic. No, I heard that you are the hardest working actor in Bollywood right now. So I'm just confirming that. Yeah, I know. Okay, let me take this to Kriti at this point. Kriti, hi. How are you? Hi. I'm good. How are you? I'm fantastic. Is film ke saath, there is a lightness which I really enjoy. The fact that, okay, let me say a couple of things. A, you're looking unbelievably great. Matlab, mashallah. लेकिन मुझे, मैंने तुम्हारा इंस्टा देखा और मैंने ये भी देखा था जब तुमने वो पोस्ट किया था. This Vikrant has a huge, you know, problem because he's always in love with the director and the director's always in love with him. और मैंने कहा था कि ये तो होना ही था. और तुमने वो वीडियो लगाया, मैंने कहा फिर से, फिर वही दीवाना. फिर ये लव स्टोरी, इस लव स्टोरी के बारे में हमें बताइए कृति. यार ये लव स्टोरी बहुत ही ऑफ पुटिंग है अगर आप मुझसे पूछो, because I think I've also in, मुझे दिख रहा है विक्रांत इधर से. ये दोनों मेरे पीछे ये काम करते हैं यार, जेन्युइन ये काम. देवांशु तो सोच ली, मैं पीठ तोड़ दूंगी. यार ये दोनों ना मुझे बहुत जेन्युइनली बहुत बुली करते हैं. जो अदिति ऑन स्क्रीन है ना, ये दोनों ऑफ स्क्रीन है मिलके. नो इट्स क्यूट एंड आई लव दैट. बहुत बुली करते हैं मुझे, बहुत लेफ्ट आउट फील कराते हैं. और फिर जब भी कुछ काम होता है फिर मैं बहुत याद आती हूँ दोनों को. लेकिन कुछ लाइने हैं इन द ट्रेलर दैट गॉट मी. ओके, फॉर एग्जाम्पल, यू नो, दिल्ली की मेरिल स्ट्रीप हूं मैं इज जस्ट द ग्रेटेस्ट लाइन एवर. मतलब ऐसे मैंने लोगों को यहाँ पृथ्वी थिएटर में बोलते हुए सुना है. तो मुझे बताओ, और ये, you know, I think the role, the audition के लिए पूरा दिल्ली एक टांग पे नाच रहा है. I loved it. I know for a fact कि ये तुम्हारी फिल्म है, इसीलिए it's not just going to be a fun film, it's also going to be a film that talks about marriage, है ना? तो क्या इस बार कौन से कटाक्ष लगाने वाले हैं आप इस शादी के मामले में? कुछ नहीं. See, it's strange ना, because you watch Chintu, you know this, कि Chintu का birthday was about the birthday and the family, but it people felt it was about the war or about world war, wars and politics, but it was about the family. Yeah. Similarly, here, yahan logon ko lag raha hai ki it is about caste or maybe parents ki khwahish ke ulti disha mein jaake aap shaadi kar rahe ho. But it is about the family. It is again about the family, about loving your parents. It's about being close to your family and doing whatever it takes to make them happy, to be together. That's the idea, that's the overriding idea. But इस बार तड़का ये है कि मनोज कलवानी, who is the writer of the film, yeah, he's come up with such amazing screenplay and such amazing dialogues कि people are falling in love with it.
मैं नहीं चाहता मेरा बेटा कल को तुम्हारी बेटी यू नो को लाइन मारे, तो क्यों ना दोनों भाई बहन हो. So, ये सारी उसके दिमाग की उपज है. इज अ ब्रिलियंट राइटर एंड आई कुडंट हैव आस्क्ड फॉर मोर. आई जस्ट फेल्ट कि इट वाज क्लोज इनफ फॉर मी, क्योंकि लड़का बिहार का है, वो दूसरे शहर में पढ़ता है, माँ से बहुत करीब है, पापा से थोड़ा डरता है, यू नो सबको साथ में लेके चलना है. सो वी हैव सीन, वी हैव ग्रोन अप यू नो वॉचिंग ऑल दिस, बोथ सत्यांशु सर एंड मी. तो वही करना था और बहुत प्यार से करने की कोशिश है. बट यार देयर आर सरप्राइजेस. And I love the mount. Honestly, I love the trailer, and I can't wait to watch it. And I'm loving it that it's got a home at Z5. You know, these are small things that you know which will make it easier for us to watch the film. घर पे लोग फिल्म देख सकते हैं, but honestly, ये फिल्म के ट्रेलर देख के यार मतलब मैं तो अभी used to हो गई हूँ to see Vikrant in a शादी वाला format. मजा आ रहा है because विक्रांत खड़ा होता है और पीछे शादी हो जाती है उसके, मतलब he is part of a wedding. But I feel it took me back to एक thought आया मन में कि मुझे याद है 90s में जब you know DDLG रिलीज हुई थी, at that time you know what happened was शाहरुख खान ने कहा था कि भाई भाग के शादी नहीं करेंगे, शादी करेंगे तो you know ऐसे ही सबको साथ लेकर करेंगे. और आपकी फिल्म में कह रहे कि शादी होगी लेकिन एक नहीं दो बार होगी. सो आई जस्ट फेल्ट कि कहीं ना कहीं एक कनेक्शन है. बट व्हाट आई एम लीडिंग टू इज माय क्वेश्चन व्हिच इज यार इस एक साल में हमने एज अ कंट्री सबसे ज्यादा हमारा जो टाइम पास है वो शादी होती है. ओके okay, वो हमने इतना मिस किया बाय गॉड. लाइक देयर आर पीपल हु आर लाइक जब लिस्ट बन गई थी आपको याद है कि सिर्फ आप 25 लोग को बुला सकते हो शादी में, 50 लोग को बुला सकते हो शादी में. मतलब यहाँ पे लोगों के यहाँ पे बीपी बढ़ गया कि क्या हम उस शादी के लिस्ट में बुलाए जाएंगे या नहीं जाएंगे. सो लेट मी टेक दिस अराउंड द रूम एंड आस्क यू स्टार्टिंग विद यू विक्रांत, शादियों के बारे में सबसे वो एक चीज कौन सी मिस की है इस पैंडेमिक में तुमने? आई थिंक ऑल फ्रेंड्स कमिंग टुगेदर फ्रॉम डिफरेंट पार्ट्स ऑफ द वर्ल्ड. मेरे कुछ बहुत अच्छे अच्छे दोस्तों की शादियां हुई हैं इस साल. उन्होंने बहुत प्राइवेट अफेयर रखा था. आई वॉज obviously kind of occupied, but लेकिन अगर मान लीजिए एक general scenario होता तो I think मैं यहाँ से जाता और बहुत जितने हमारे दोस्त यार हैं you know देश के अलग अलग कोने में हैं और दुनिया के अलग अलग कोने में, we've always sort of you know you look forward to catching up with friends कि चलो ठीक है इसकी शादी में मिलेंगे तो हफ्ता 10 दिन साथ में रहेंगे. उसको definitely बहुत miss किया मैंने. All right, कृति, शादियों के बारे में सबसे बड़ी चीज कौन सी miss की है? कुछ भी नहीं. What? I love the idea of things being small and very very intimate. और मुझे जहाँ पे matter करता है मैं invited थी और मैं पहुँच भी गई. Oh, ये देखो दीदी कह रही है मुझे तुम्हारा तो नहीं पता, मैं तो हर जगह invited थी. मतलब जहाँ जो लोग मुझे matter करते थे और मुझे लगता था कि हाँ ये मेरी family और मुझे यहाँ पर पहुँचना है वहाँ तो मैं पहुँच ही गई. But I've always been this kind of a person. I've always believed in personal things being extremely intimate. So I am in total favor of a 50 people wedding. I'm not complaining. Fantastic. What about your favorite thing about a wedding? How about that? It's got to be the food and dressing up. I love both those things. I love looking pretty in pictures while I'm eating. ये शादी में लेकिन एक photographer तो बेचारा personal होना ही चाहिए आसपास. होता है ना नॉर्मली आपने देखा नहीं शादियों में कोई ना कोई एक बंदा फोन लेकर आपकी फोटोज ही खींचता रहता है, आप अपना दुपट्टा लहरा रहे हो, एक बेचारे बंदे की ड्यूटी लगी होती है, एक बेचारा दोस्त दुपट्टा लहरा रहा है, तुम अपने इंस्टाग्राम के लिए फोटोज खिंचवा रहे हो. वेरी नॉर्मल. आई डोंट नो देवांशु, मे बी यू कैन टेल मी दिस, कि आजकल नया स्टाइल हो गया लड़कों को नंबर मांगने का. वो शादियों में जाते हैं और वो फोटो खींचते हैं सबकी, और फिर अगर फोटो और लड़की देखती है फोटो कहती है वाओ आई लव दिस फोटो, तो कहते हैं हाँ मैं भेज दूंगा ना आपको नंबर दे दो. तुमने सुना है इसके बारे में? सुना है, किया है? हाँ. थोड़ा विजुअल एस्थेटिक का कुछ फायदा तो उठाना चाहिए ना. वाह क्या बात है, डायरेक्टर साहब जब फोटो लेते तो बहुत प्यार से, जैसे संजय ने किया ना कि मैं नहीं चाहता मेरा बेटा कल को तुम्हारी बेटी को लाइन मारे, तो वैसे ही आपका मैं और भी खींच सकता हूँ. आप मेरा फोन ज्यादा अच्छा है उससे आ जाएगा. I can actually imagine it, Devanshu. I can imagine it कि विक्रांत मेरी फोटो खींच रहा है, Devanshu उधर बैठा हुआ ऐसे देख रहा है, फिर बोल रहा है भाई साहब एक सेकंड फोन मुझे दो, फिर वो खींचता है, कहता है आपका कैमरा अच्छा नहीं है, रुको मैं अपने फोन पे लेता हूँ, फिर फोन निकालता है और बहुत मैटर ऑफ फैक्ट बहुत कैजुअली लड़की को दिखाता है और उनको पसंद आएगा फोटो, फिर मैं दो तीन और खींचूंगा, फिर बाद में शेयर कर दूंगा. ये फोटो तो खींचता नहीं, बट नंबर नहीं मांगूंगा, मांगूंगा आईडी दूसरी, यू नो इंस्टाग्राम आईडी वगैरह, कीप इट स्लाय.
But Devanshu, I know for a fact that the sort of person that you are, you know, aap jab shaadiyon mein jaate hai, toh, jab director jaata hai kahin pe bhi, he can't not be a director, right? You're observing things about people. Tell me the one thing that you've observed about people in shaadis. Matlab, kaun si cheez hamesha aapne notice kiya shaadi mein? Shaadi navras hota hai, navras. Usmein jo ras bolo, uski kahani suna sakta hoon main. Kya baat hai? But maine ek dost ki shaadi attend ki thi, Satyanshu sir ke dost ki. और उसमें when the groom was supposed to walk तो पीछे अजीम शान शहंशाह बजा दिया and there was a jib pulling back while he's walking in front and I was laughing कि ये क्या और मैं उसको बोल रहा हूँ ये क्या गाना बजा है and the groom getting embarrassed because we are the bunch of baratis and we are laughing और आगे जाके हमने देखा कि उसकी फेस और उसकी उनकी जो होने वाली वाइफ थी उनके फेस पे लगा दिया जोधा अकबर वाला पूरा बॉडी और फेस कट आउट करके उनका चिपका दिया एंड वी वर लाफिंग शादी करने आए हो कि क्या बनने आए तुम सर्कस अमेजिंग आई लव दैट टू अस इन द मूवी हां ये हमारी फिल्म में भी इन्होंने ये करा है यू नो द फिल्म दैट ऑनेस्टली थिएटर्स में हमें वापस लाई थी ओके 90s में एंड एट द सेम टाइम हमें शादी करना सिखाया था एंड दैट वाज हम आपके हैं कौन राइट सो लेट्स नॉट फॉरगेट दैट इट विल बी अमेजिंग विक्रांत डू यू रिमेंबर मुझे बहुत अच्छे से याद है मैंने सिनेमा घर में देखी थी पूरी फैमिली के साथ मेरे चाचा की फैमिली थी मेरी फैमिली थी और एक थिएटर हुआ करता था अंजर थिएटर जो बाद में वो जल गया था वो काफी फेमस इंसिडेंट हुआ था वहां पे वो थिएटर जल गया था एंड वी हैड गॉन देयर और इट वाज अ मैड हाउस और सिनेमा घर जाना हम सबके लिए इतनी बड़ी चीज होती थी एक टैक्सी में सब भर के गए थे हम मिलके काली पीली टैक्सी में एंड यू नो पेरेंट्स बीइंग पेरेंट्स मतलब माय डैड एंड माय चाचा जो मेरे ताऊजी थे उन्होंने वही अपनी मतलब थम्स अप की बोतल में थोड़ा सा अपना मिला के अपना बैठ के पिक्चर देख रहे थे वो बैठ के ये वो टाइम पे हुआ करता था ये सब कुछ बिल्कुल नाइट शो के लिए गए थे हम तो अपनी थम्स अप की पेट बोतल में उन्होंने अपना वो आधा क्वार्टर मिक्स करके बैठे फिल्म देखी बाद में फैमिली के साथ आके खा के पी के सो गए So okay. But what a film. And you know, Shaadi, I think it changed the way the weddings happen in India, right? Like the concept ke sangeet bhi karna hai aur uske baad ye wala function, wo wala function, alag alag outfits, people started making different outfits. The wedding industry changed because of Hum Aapke Hai Kaun. Wedding planner ki jo aaj naukri hai, wo 90s mein Hum Aapke Hai Kaun ki wajah se bani thi. Kriti, do you have a memory of Hum Aapke Hai Kaun? Tumhe yaad hai ye film? Tumne dekhi thi theater mein? I don't think so. I don't remember my theater experience of the film. My mom told me she took me with her, but I was very young. बट मैंने बाद में जरूर देखी थी एंड मैंने अपने भैया की शादी में वो ग्रीन एंड व्हाइट वाला आउटफिट पहना हुआ है मैंने मरून वाला जो मौसम का जादू है मितवा में जो मरून कलर की फ्रॉक पहनी हुई है माधुरी मैम ने वो पहनी हुई है तो मैं काफी लाइक आई वाज समवन हु वाज ऑब्सेस्ड एंड वांटेड टू ड्रेस अप लाइक माधुरी दीक्षित एंड करिश्मा कपूर एंड आई हैव ऑलवेज बीन दैट गर्ल सो आई थिंक इन माय हेड आई वाज ऑलवेज फिल्मी आई जस्ट डिडंट नो इट Amazing. That is so fantastic. And also, yeah, we all of us, right? Hum sab, whoever grew up in the late 90s, in the 2000s, I think that's what it is about. Devanshu, I'd love to ask you, ki, you know, it's so easy to say ki this is a shaadi wali picture, right? But I know because it's not going to be just a shaadi wali picture. It's going to be a shaadi wali picture. The difference, pehle toh ye 14 phere hain. Hame pata hai kyun hain because do baar shaadiyan ho rahi hain, trailer se pata chalta hai. लेकिन आपका what is your if you had to leave something in the world of the shaadi wali film क्या छोड़ना चाहेंगे आप मैं बिहार से आता हूँ हाँ बिहार में एक रिवाज होता है माएं नहीं जाती बेटों की शादी में ऐसा रिवाज होता है अच्छा। कहते हैं कि माँ की नजर लग जाएगी बेटे को wow. उसका जो भी इतिहास है उसको छोड़ देते हैं but I have always felt कि because I am mama's boy कि ऐसा क्यों है लेकिन इसका एक आउटकम होता है कि जब माएं चाची मामी काकी सब जब घर पे रह जाती हैं और सारे मेल मेंबर शादी के लिए बारात में चले जाते हैं तो वो उनका सारा फ्रस्ट्रेशन सारा ग्रज ना बिल्कुल हम आपके कौन जैसे सारे अपने हस्बैंड्स को वो उस समय उनकी सारी टांग खिंचाई करती हैं एक दूसरे के सामने गाती हैं मतलब एक बहू अपनी सास के सामने उसके बेटे की बुराई करेगी ये सारी चीजें होती हैं और उसके बाद ये रिवाज यहाँ तक मैंने देखा था होते अपने घर में
बट इसके बाद एक रिवाज होता है कि जब दूल्हा घर का बच्चा अपनी बहू को लेके घर आता है तो उस टाइम पे बिकॉज आई कम फ्रॉम अ सर्टेन सोसाइटी बिहार के छोटे से शहर में कभी भी डॉटर इन लॉ को वेलकम नहीं मिला. मुझे लगता था ये तो मामी आई हैं, ये तो चाची आई हैं और थक के आई हैं, और उनको वैसा वेलकम नहीं मिला था. माई मम एक्चुअली काइंड ऑफ चेंज्ड इट एंड इंस्टेड ऑफ यू नो सिंगिंग, वो जो शादी में आप एक थोड़ी सी लिबर्टी लेते हो कि आप थोड़ी टांग खिंचाई करते हो नई बहू की और ये करते हो, करते हो. माई मम वुड डू द ऑपोजिट. शी वुड सिंग प्रेजेस फॉर द न्यू ब्राइड हु इज कमिंग होम. ब्यूटीफुल. ताकि वो जो रिश्ता है अपने घर को छोड़ के आई है उसका नया रिश्ता हो रहा है इस घर से और वो कनेक्ट कर जाती है तुरंत. सो हर बॉन्डिंग विथ हर सिस्टर इन लॉ विथ अदर इवन दूसरे जनरेशन की, मेरे जनरेशन की जितनी कजिन्स की बहुएं आई हैं, माय मम मेक्स इट अ पॉइंट टू गिव देम अ वार्म वेलकम. और ये रिवाज मैंने फिल्म में डाला है. ये चीज हमारे, मुझे नहीं लगता कि हमारे सिनेमा में कहीं एक्सप्लोर किया गया है. और ये है, और ये हमारे जैसे चिंटू आपने देखी थी उसमें एक गाना था एक ही गाना था तो वैसा एक स्पेशल सॉन्ग यहाँ पर है और उसका एक मतलब है हेविली इंस्पायर्ड फ्रॉम द राजश्री वर्ल्ड ऑफ नाइसनेस गुडनेस वार्मथ एंड ब्यूटी बट डन इन माय वे. इन योर वे. इतनी खूबसूरत बात आपने कही है, लेकिन आई मस्ट से दैट दिस इज व्हाट आई स्ट्राइव फॉर, राइट? लाइक व्हाट इज द क्वेश्चन दैट यू डिजर्व टू आस्क टू अ बंच ऑफ हार्ड वर्किंग टैलेंटेड पीपल, ताकि यू नो ये जो असलियत है इस फिल्म की ये बाहर निकले. और ये मेरी कोशिश है. थैंक यू.